Bande Guru Pada Dam Dam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhu Bande Nitha Ananda Sahoditam Sri Nanda Nandana Vande Radhika Charano Dayam Gopijano Samayuktam Bindavanam Manohar Vancha Kalpataru Vasakipasindu Vivacha Patitanam pavane bhavaishnavibhyo namo namah Mukam karoti vachalam pangum langhaitigiram Jatki patamahang vandi paramananda madhavam Vrindavai tulsidevai piyavai kesavasar Krishna bhakti pade devi sattvatvai namo namah Narayana namaskritta naranjaiva naruttama Devin saraswati vyasam tato jayo mudira Sankirtane krishna kathopadesh Gauriya patrasya prakasanecha Sadhana rakta guru bhakti yukta Bhakti pramodakshya jagod varanya Deyam sada paribhavagnam avishtaduhum Tetas vadam siva virinchanatam saranyam Betatiham bonotopal bhavad dipotam Bande mahapurusate charanar vindam Yat pada pallavanakachandam anichataya Visvarijita kimapikapavadushu adarshi Purunanuragara sasagara saramurti Saradhikamai kadakipam karo Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Hare Krishna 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 Hare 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 Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare. Ajanulambita bhujau panuka bodhatu Sankirtanai kapitaro kamala yatakshu Vishambaru diyavaru jugadharma palo Bande yagat priyakaro karuna bhutaro Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram, Ram Ram, Hare Hare. Namami Gange Tava Padupankajam Sura Surair Vandito Dibharupam Bhuktin Cha Muktin Cha Tadasinittam Bhavanurupena sadaha naranam Ganga taranga ramaniya jata kalabam Gauri nirantara vibhushi tobam bhagam Narayano priyamananga madapaharam Bharavanasi purapati bhajavi shanatham Bhagi Sajusho Badane Lakshmi Jasacha Bhakshashi Jasyaste Hide Sambi Tvam Nishingamaham Bhaje Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare
मृषागिरास्ताहि रसति रसत्कथा नकात्तते यद् भगवान् अधक्षयो तदेव सत्यम तदुहैव मंगलम तदेव पुण्यम भगवद् गुणोदयम् मृषागिरास्ताहि रसति रसत्कथा नकात्तते यद् भगवान् अधक्षयो तदेव सत्यम तदुहैव मंगलम तदेव पुण्यम भगवद् गुणोदयम् गौड़ीय गोष्ठीपति श्रीशील भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी प्रभुपाद जगत गुरु जी ने बताए गुरु तत्व में प्रतिष्ठित नहीं होने से जब तक गुरु तत्व में प्रतिष्ठित होना जाए तब तक हरिभजन शुरुआत होता नहीं। गौड़ीय गोष्ठीपति श्रीशील भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी प्रभुपाद जगत गुरु जी ने बताए जब तक गुरु तत्व में ना प्रतिष्ठित हो जाए जब तक गुरु तत्व में प्रतिष्ठित ना हो जाए तब तक हरिभजन शुरुआत नहीं होते। गुरु को भूलने से हर हालत में समस्याएं आन पड़ेगी। गुरु कृपा ही केवलम, गुरु महिमाए गुरु कृष्ण एक करी जानो। महिमा अगर विचार किया जाए, काल भी चर्चा किया, गुरु और शिष्यों में, गुरु और भगवान में कोई भेद नहीं। गुरुदेव भगवान की हमारा गौरीय मठ में जयकारा नहीं चलता, क्यों? इसलिए अगर आदमी उल्टा समझे तो हो जाएगा, मायावादी हो जाएगा। ऐसा तो सिद्धांत तो ठीक ही है, गुरुदेव तो भगवान ही है, अभिन्न गुरुपाद। जो गुरुदेव मेरे को पल पल में मेरे को गिरने से रुकते हैं, जो गुरुदेव पल पल में मेरे को गिरने से रुकते हैं, हर वक्त बचाते हैं, जो गुरु के साथ संबंध हो आए, जो गुरु के साथ संबंध होने का बाद, संबंध ज्ञान जागरूक होने का बाद भगवान का सा संबंध बनता है, जो अपना महिमा के द्वारा, अपना सेवा भाव के द्वारा, अपना प्रेम के द्वारा, प्यार के द्वारा मेरे को हर वक्त आकर्षित करके अपना चरण में रखते हैं, इसका नाम है गुरु जी। अरे गुरु चरण से स्लाइटेस्ट डिविएशन फ्रॉम द ट्रैक ऑफ गुरु जी can throw me in the ocean of miseries, maya, can throw me out of bhajan. Guru charan se baal baal ka parthak ho jaye, bichhar jaye, to is samay kya ho, ultimately hum bhajan se gir jayenge. Guru ji ka saath, siddhant ka, vichar ka, acharan ka, jara sa bhi baal baal ka bhi koi difference होनी नहीं चाहिए। स्लाइटेस्ट डिस्पैरिटी डिविएशन कैन कॉज माई फॉल डाउन, मेरे को गिरा देगा, क्योंकि बद्ध जीवों का अंदर में क्षमता नहीं है, उतना पावर नहीं है कि अपना बल भरोसा पर भजन करके दिखाए। टॉप टू बॉटम, शुरुआत से अंतिम तक हर वक्त एक ही गुरु कृपा, वैष्णव कृपा, गुरु कृपा। जिस मुहूर्त में मैं गुरु जी का चरण को भूल जाऊं, गुरु जी का चरण से बिछर जाऊं, उस समय मैं एब्सोल्यूट ट्रुथ परम सत्य वस्तु से बिछर जाऊंगा। उस समय मैं परम सत्य वस्तु एब्सोल्यूट ट्रुथ से मैं बिछर जाएंगे, और एब्सोल्यूट ट्रुथ से बिछर जाने का मतलब गुरु चरण से बिछर जाना। गुरुचरण से डिविएट बिछड़ जाने का मतलब है एब्सोल्यूट ट्रुथ से दफा हो जाना। जिस मुहूर्त में गुरुचरण का स्मृति मेरा अंदर से गायब हो जाए, उस समय हजारों किस्म का अट्रैक्शन एंड रिपल्शन और डिफरेंट काइक अलग अलग किस्म का तरह तरह का जो अभाव है,
कंप्लेन है, अभाव अभियोग, ये आएगा। उस समय में तरह तरह का मेरा अभाव सूचित करेगा, तरह तरह का अभाव अभियोग। ऐसे तो वैष्णव का अंदर में कोई अभाव अभियोग नहीं रहता, जो पक्का प्रतिष्ठित वैष्णव है, इन लोगों का हृदय में कभी कामना वासना कोई अभाव अभियोग, अभाव में डेफिशिएंसी, डिससेटिस्फैक्शन कि ये चाहिए वो चाहिए, क्योंकि निज लाभ पूर्ण, भगवान निज लाभ में पूर्ण है, सेचुरेटेड है, और गुरु वैष्णव भी निवल निज लाभ पूर्ण। सुखदेव गोस्वामी देखो, भक्तिविनोद ठाकुर देखो, कोई भी निज लाभ पूर्ण। ये बाहर से कोई भोगने का कोई वस्तु सप्लाई करे तो उसका एंजॉयमेंट आएगा, ऐसा नहीं, निज लाभ तुष्ट। सुखदेव गोस्वामी के बारे में ऐसा लिखा हुआ है, जद्रिच्छा गाम अटमान अनपेक्ष, किसी का ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, किसी का भरोसा नहीं रखने वाले, अपने आप पहुंच गया, किसी ने बुला के नहीं लाया, क्योंकि भगवान का साथ हृदय का वननेस, ये गुरु वैष्णव का एक विशेष है। ये क्या विशेष है? ये भगवान का साथ गुरु वैष्णव का वननेस है, एकत्रता, ये एकत्ता वननेस का कारण भगवान का जो कुछ भी अनुभव है, कुछ भी है, ये गुरु वैष्णव अर्थात भक्तों के अंदर में आ सकता है। जद्रिच्छा गाम अटमान अनपेक्षा, सुखदेव से विचरण करते हुए गाम है, जद्रिच्छला, अपना कोई किसी ने बुला के नहीं लाया, अपने आप आया, गाम अटमान अनपेक्षा, अलक्ष लिंगो निजलाभ तुष्ट। अलक्ष लिंगो मतलब पता ही नहीं चलता क्यों है, ये नंगा बाबा कपड़ा का भी कोई सिम्टम नहीं है कि ऐसा कपड़ा पड़े, ऐसा कुछ नहीं है। आप समझे कैसे, ये महा महा वैष्णव है, कौन समझे? अलक्ष लिंगो निजलाभ तुष्ट, लिंगो नहीं है जिसके द्वारा, लिंगो मतलब सिम्टम, जिसके द्वारा पहचाना जाए, जैसे भगवान, भगवान और उद्धव में पार्थक्य क्या है? कुछ पार्थक्य नहीं, लेकिन पार्थक्य है, भगवान का गले में कौस्तुभ मणि है, भगवान का गले में छाती में शिवस्व चिन्ह है, इसके द्वारा पहचाना जाए कि ये उद्धव है भगवान, नहीं तो कोई पहचानने का कोई रास्ता नहीं, कि एक जैसा है वो। जीते जी उद्धव जी महाराज स्वरूप प्राप्त किए, तो जिस बात कह रहा था ये जे सुखदेव गोस्वामी, अलक्ष लिंग निजलाभ तुष्ट लिखा हुआ है, ये अपने आप में संतुष्ट है, आत्मा राम है, आत्मकाम है, भगवान जैसा है और परमहंस गुरु वैष्णव ऐसा ही है, अपने आप में संतुष्ट है, कोई बेचैनी नहीं है, कोई चंचल भाव नहीं है, कुछ नहीं है। जिस समय में प्रभुपाद कह रहे हैं, जिस समय में गुरुचरण से बिखर जाऊं, उस समय दुनिया भर का अभाव, दुनिया भर का डिससेटिस्फैक्शन हमको सताएगा। हम जल्दी जल्दी, मेरा ठंडी लग रहा है, बल्कि दो चार कंबल अरेंज करने के लिए दौड़ रहा है, अरे जल्दी जल्दी नहाने के लिए दौड़ रहा है, भूख लगा है बोल के दौड़ रहा है ठाकुर जी का पहले खाने के लिए, ऐसा हालत पैदा। ये सब सिम्टम है गुरुचरण में बिखर गया। गुरुचरण में कौन स्थित है कैसे पता चले? बोले गुरुचरण में स्थित है, कौन गुरुचरण में स्थित है और कौन चरण गुरुचरण से बिखर गया? ये जो बूखा लोग है, ये लोगों को पता नहीं चलेगा। देख तत्वविद पुरुष के सामने कोई आ जाए ना, देखने के साथ पता चलता है, वो समझ,
इसलिए तत्वविद आचरणशील साधुओं के सामने जिसका आचरण कम है वो आने से डरता है, पीछे से चुगली करता है, पीछे से चुगलीबाजी करे कि उसका टीम वर्क तोड़ दो, इसको कथा पता ना चले, ऐसा करता है, सामने आ नहीं सकता। क्योंकि काल भी चर्चा किए जे हजारों हरिकथा से आचरणशील साधु का जो प्रभाव है बहुत बहुत ज़्यादा है। हजारों हरिकथा एक तरफ रख दो, जीव हरिकथा में कोई प्राण नहीं है, सिर्फ लेक्चर है, और एक तरफ एक आचरणशील साधु रहे, इसका प्रभाव इतना है ये मत पूछो। जैसे काल चर्चा किया था, उद्धव जी को बोले, उद्धव जैसे चंदन का पेड़ जहाँ भी पैदा हो जाए चारों ओर में सौगंध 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 से एकदम भरपूर हो जाता है चारों ओर वातावरण, ऐसा ही आचरण का महिमा, आचरण का महिमा भगवान ने बताए। जो श्लोक देके शुरुआत किया उसमें बताया, मृषा गिरा स्थाही असती रसत कथा, ये बेकार की बातें हैं, जिस बातों में भगवान का कोई प्रसंग नहीं है, धाम नाम का कोई प्रसंग नहीं, जिस बातों में अध्यक्ष जो भगवान का कोई प्रसंग नहीं मिलता है, यो मेडक मेडक जानते हो, बैंग बैंग फॉग ग्याव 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 करते रहते हैं, ऐसा ही वो शास्त्रों में बताया, गुरुजी बोलते थे, बड़े देखो सारा दिन कोई काम नहीं, बै बै करते हैं, वो जानता नहीं, मैंने आंखों से देखा है अपना मठ में, देखा एक सांप एक मेडक को पकड़ा है, हम नजदीक गया, लोग नजदीक मत जाओ सांप है, अल्लाह सांप है ठीक है, लोगों मेडक को पकड़ के रखा है, अब कुछ नहीं करें, जब तक मेडक मुख में है तो क्या करें, और मेडिक को कैसे पकड़ा, मतलब सांप को उतना नज़र अंदाजा उतना नहीं है, अंदाजा इसी बात पर है वो साउंड को फॉलो करते हैं, आँखों के द्वारा साउंड भी कैच करते हैं, आँखों के द्वारा देखता भी है, इसलिए सांपों का नाम ओक्षीश्रवा, आँखों से देखता भी है और आँखों से सुनता भी है, मतलब कैसा बात है, यस ऐसा ही है, वो मेडक जो है भै भै करते रहते हैं, उसी लिए पता चलता है कि इस जाएगा मेडक है, इसीलिए जाके पकड़ता है। मृषा गिरा स्थाही असती रसत कथा नकथते यद भगवान अध्यक्ष, जिसमें भगवान अध्यक्ष जो भगवान का कोई प्रसंग नहीं है, वो कथा का क्या कीमत है, मेडक जैसा है कुत्ता बिल्ली का चिल्लाना और क्या है, मरने मरते दम तक चिल्लाएगा कहाँ कहाँ, कौवा जैसे करते हैं सुबह 5 बजे से 6 बजे से चिल्लाना शुरू कर देते, अशांत है बेचैनी है हृदय में। मृषा गिरहस्ता ही रसते रसत कथा न कथते यद भगवान अध्यक्षयो तदेव सत्यम तद होइव मंगलम तदेव पुण्यम भगवद गुणोदयम तदेव सत्यम, वो बात सच्चा है, एब्सोल्यूट ट्रूथ है, और इसी में परम मंगल है, एब्सोल्यूट ट्रूथ जो है ये भगवान का प्रश्न, एब्सोल्यूट भगवान है उसका कथा जो एब्सोल्यूट ट्रूथ है इसी में मंगल है, इसी में चरम मंगल का रास्ता खोल जाए कि भगवान का गुणोदय, भगवान का विचार, भगवान का उपदेश, भगवान का लीला कथा ये सब सुने तो चरम मंगल तो होना ही है। गुरुचरण से बाल बाल का डिफरेंस हो जाए मेरा विचार का विश्लेषण का आचरण का, तो यूं समझ लो कि आज नहीं तो काल गिरने वाला हूं। गुरुदेव मनोधर्मों से मेरे को बचाता है, मेरे जो मनोधर्म हैं देहोधर्मों मनोधर्मों, ये मनोधर्मों से मंत्रों के द्वारा गुरुजी मंत्रों दिया है, और हरि कथा तो एक किस्म का मंत्र है ही है जिसका जादू टोना चलता है सब कोई के ऊपर,
तो गुरु जी जो मंत्रों दिया है, मंत्रों का माने है मननाथ मननाथ त्रायते इति मंत्र। विषय मनन से जो मेरे को बचाता है वो मंत्र है। विषय मनन, विषय का चिंतन, विषय का आकर्षण, संबंध से मेरे को बचा के अप्राकृत जगत का संबंध बना देता है, इसका नाम मंत्र है। ये गुरु जी के मुखारविंद से आए हैं। और जो गुरु जी वही मंत्र है। मतलब क्या हुआ? आ मंत्र गुरु जी है। हाँ, मंत्र मतलब आदेश उपदेश जो गुरु जी का जिंदगी में खुद पालन करते हैं। तो गुरु जी का उपदेश मतलब गुरु जी स्वयं है। जो मंत्र स्व गुरु, जो गुरु है स्व हरि। जो मंत्र दिया गुरु जी वो गुरु जी स्वयं है। गुरु जी मंत्र का रूप में मेरे हृदय में आए, मतलब मंत्र का रूप में गुरु जी मेरे को भगवान को दिया है। अब भगवान और गुरु के डिफरेंस लाइक मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स का माफी, गुरु और भगवान में कोई अंतर नहीं है। गुरु जी जो है मंत्र है, गुरु जी जो मंत्र दिया है वो भगवान है। मंत्र ही गुरु, भगवान ही मंत्रों का रूप में आए हैं। जो मंत्र है ये गुरु है, जो मंत्र है वो भगवान है। ये तो मैथमेटिक्स जैसा। मेरा वो जो टाइम फैक्टर है महाकाल, टाइम मतलब मूवमेंट, टाइम इज नथिंग बट मूवमेंट। ये महाकाल का ये प्रवाह, ये अखंड काल, ये अखंड काल को अपना सुविधा का अनुसार महीना साल है हफ्ता दिन घंटा है ऐसा करके डिवीजन करके अपना सुविधा का। बट व्हाट इज टाइम एक्चुअल, इसका डेफिनेशन मिलना मुश्किल है। समय क्या है? एक कैसा जादू है? समय को कैसे डिफाइन किया जाए? भाई इतना ही बोला जाए कि टाइम इज नथिंग बट मूवमेंट, बस इतना ही संतुष्ट रहो। बाकी जिस दिन महाकाल का कृपा हो उस दिन समझे, उस दिन सारे उदमबाजी बदमाशी चालाकी चिटिंगबाजी सब बंद हो जाएगा। हरि भजन करने के लिए मजबूर हो जाएगा क्योंकि कोई अल्टरनेटिव तो है ही नहीं। अरे महाराज कोई अल्टरनेटिव है तो सोचोगे? कोई अल्टरनेटिव है दिखाओ? कोई अल्टरनेटिव तो है नहीं। हरिभजन है, इसका कोई अल्टरनेटिव है नहीं। साधु संघ का कोई अल्टरनेटिव नहीं है। आप अल्टरनेटिव ढूंढने जा रहे हो, इसीलिए मर रहे। साधु का अल्टरनेटिव होता नहीं। वो चाहे झप्पड़ मारे, गाली दे, कुछ भी करे, लात मारे, उसी का साथ रहना है, इसी में मंगल। लेकिन आम आदमी का इतना अभिमान है, अरे उल्टा सीधा बोलता है, उल्टा सीधा, सीधा क्या है उल्टा भी क्या है। अद्वैत ज्ञान तत्व का अंदर देखो, द्वैते भद्रा भद्र सब मनोधर्म, यही भालो यही मंद सब मनोधर्म। यही भालो, अभी बोला भला अच्छा है, अभी बोला खराब है, दुनिया का विचार है। ये लोग जाता है वैष्णव का विचार करने, अरे ये वैष्णव अच्छा है, अरे तू क्या विचार कर है? माया का अंदर गिरा हुआ कीड़े मकोड़े जैसे वो जाता है गुरु वैष्णव के, ये अच्छा है, ये जो अपना दिल का सपोर्ट हो जाए वो अच्छा है, नहीं है तो खराब है। गुरु जी मेरे को द्वितीय अभिनिवेश, जिसका बारे में बहुत बार कह चुका, भयम द्वितीय विनिवेशतः सात ईशात अपतस्य विपर्य अस्थिति तन्मयाय अतो बुध आवजत्वम भक्तिक एशम गुरुदेव तात्मा। ये बात का व्याख्या हुआ था, हुई थी पहले। माने ये है गुरुजी मेरे को द्वितीय अभिनिवेश, मतलब भगवान से मेरा दृष्टि दूसरा जगह घूम जाए ये गुरुजी होने नहीं देते। गुरुजी ऐसा बर्दाश्त नहीं करते हैं जब भगवान से मेरा दृष्टि थोड़ा हट गया। अरे भगवान छोड़ के कुछ है ही नहीं, एक जो चीज़ है वो जैसे मैजिक जैसा, वो माया है। भगवान छोड़ के तो कोई वस्तु है नहीं अद्वैत ज्ञान तत्व के हिसाब से। अगर बोलो कि भगवान छोड़ के मैं गिर गया, कहाँ गया? माया में गिरा। ये माया भी भगवान का ही है।
तो भगवत भजन का कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है। गुरुजी मेरे को द्वितीय अभिनिवेश, सेकंड ऑप्शन, सेकंड अटेंशन, भयम द्वितीय अभिनिवेश तो सत ईशा अपत्यश विपर्य अश्रुति। जब भी भगवान से गुरु से चरण थोड़ा दफा हो जाए, बस हो गया, मेरा खत्म हो गया जिंदगी। जिस समय मैं गुरु बनना चाहूं, जो गुरु बनना चाहे उससे बढ़कर गिरा हुआ इंसान और नहीं है। जो खुद गुरु बनना चाहता है, गुरु जी का पोस्ट को नो जप्त करना चाहता है, गुरु जी का जो सीट है, गुरु जी का जो सिंहासन है, गुरु जी का जो पद है, उसको जप्त करना चाहता है, ऐसा मापिक जो इंसान है, ये इंसान तो है नहीं, इससे बढ़कर गिरा हुआ इंसान और कोई नहीं जो खुद गुरु बनना चाहता है। हाँ मैं गुरु बने, अरे सबसे बड़ा गुरु बनूं, सब पूजा करेगा मेरे, ये सबसे बड़ा अच्छा है। इससे बढ़कर मायावादी, इससे बढ़कर गिरा हुआ इंसान और दुनिया में हो नहीं सकता। प्रभात कह रहे हैं, जब मैं गुरु बनना चाहूं, गुरु बन के दूसरे का पूजा लेना चाहूं, इससे बढ़कर दुर्बुद्धि दुष्ट बुद्धि द्वितीय अभिनिवेश और हो नहीं सकता, ये मायावादी है। ये विचार से हमको बचना है। हर वक्त मैं कहते आ रहा हूं, इस विचार से हर हालत में मेरे को बचना है, हमको गुरु नहीं बनना है। और एक बात है, मजे का बात है, कोई अगर कहे नहीं नहीं मैं गुरु बनना नहीं चाहता, नहीं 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 ना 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 मैं गुरु, पोपत कहते ये भी खराब है, जिंदगी भर अनंत काल तुम लोगु बन जाओ मन के रहोगे, पोपत का विचार है, ये दुनिया का विचार नहीं है। पोपत कह रहे हैं, जो व्यक्ति कह रहे हैं नहीं मैं गुरु नहीं बनना, नहीं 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 हमको नहीं बनना है, नहीं, ये कपट है क्या? अनंत काल तुम लोगु रह जाओगे क्या? गुरु तो बनना ही है, लेकिन गुरुगिरी नहीं करना है, गुरु बनना नहीं है। ये जो हरि कथा बोलना आचरण करना, ये तो गुरुगिरी, गुरुगिरी मत करो, गुरु का आचरण है, तो गुरु बनना है। अमार आज्ञा गुरु हैया तारो ये देश, चैतन्य महाप्रभु का आदेश है, गुरु गुरु होना जरूरी है। जिंदगी भर, तमाम जिंदगी भर मैं लघु रह जाऊं, सस्ता रह जाऊं, चिप, ये ठीक नहीं है। मैं जिंदगी भर सालों साल जिंदगी भर मैं चिप रह जाऊं, सस्ता रह जाऊं, ये ठीक नहीं है। मेरे को सम्मान नहीं चाहिए, लेकिन मेरे को ऊपर उठना है, गुरु या गुरु जी का चरण में बैठना है, गुरु जी का चरण में जगह बनाना है, गुरु जी का चरण में मेरे को मेरे जो मेरे गुरु जी का चरण में मेरे को एक स्थान प्लेस अलॉट टू मेक ए रूम अन टू द लोटस फीट ऑफ गुरुपाद पद्म। इसका माने यह है त्रिनादपी भाव को, इसका माने यह है कि त्रिनादपी भाव को सामने रखते हुए गुरुगिरी नहीं करते हुए गुरु बनना। गुरु ना बने तो क्या होगा दुनिया का हालत? क्या दुनिया ऐसे मरेगा क्या? तो किस लिए भगवान श्री कृष्ण उद्धव को गुरु बनाना चाहे? क्या दरकार था? अब आप चले जाओ ठीक है, किस लिए दरकार? बोले दरकार है, जरूर है दरकार, नहीं तो दुनिया जहन्नम में जाए, इसलिए गुरु छोड़ के जाना जरूरी है। इसका मतलब ये नहीं कि गुरु परंपरा को दूषित करे। गुरु का आसन पे बैठना कितना बड़ा हिम्मत का काम है, हरे राम राम, सोचने से अंदर से डर होता है, कहाँ गुरु जी है, कहाँ मैं गिरा हुआ इंसान हूं, कैसे बैठूं। लेकिन गुरु जी का आचार आदर्श में प्रतिष्ठित होना ये जरूरी है, इसी का नाम है गुरु होना। गुरु का नकली करना, गुरु का सिंहासन को लूटना, ये गुरुगिरी ये माना किया है। इसलिए चैतन्य महाप्रभु एक आदेश दिए हैं,
আমার আজ্ঞায় গুরু হইয়া তারও এই দেশ, হামারা আজ্ঞা লেকার তুম গুরু হো, গুরু হোনে কা বাদ মেরা বাদ যে সিদ্ধান্ত বিচার ভগবত তত্ত্ব বিজ্ঞান অর কো ভি বাটো, তুমনে জান লিয়া না গুরু কি পাশে, ঠিক হ্যাঁ তুম অর কো ভি বাটো, ইয়ে আদেশ। আর কই কই আদমি এসা ব্যাখ্যা করতে হয়, ও মহাপ্রভু জি নে বোল দিয়া সবকই কো গুরু কা কাম করনা হ্যায়, চলো আম গুরু কাম করে, আরে ছাগল কাহিঁ কা, এসা বোলা হ্যায় মহাপ্রভু, কবি এসা বোল সকতা হ্যায়, ভগবান পাগল হ্যায় ক্যা, গুরু কা আচার আদর্শ, গুরু কা আচার আচার আদর্শ মে প্রতিষ্ঠিত হোনা হ্যায়, উসকে বাদ যো ভগবত তত্ত্ব বিজ্ঞান গুরুজি কা কৃপা সে মিলা হুয়া হ্যায় উসকো দূসর অরো কে সাথ বাঁটনা, লেকিন পরম্পরা দূষিত হো যায়, আগর আপ লোক চালাকি করতে রহোগে তো আপনা গলা কো কাটোগে, মেরা কুছ নেই, জিতনা চালাকি করোগে আপনা খুদ খুদ কা গোলা কো কাটোগে, কিউকি পরম্পরা কা পাওয়ার জো হ্যায় খতম হো যায়, তো পরম্পরা পরম্পরা কা জো পাওয়ার হ্যায় পরম্পরা কা জো শুদ্ধতা হ্যায় এই আগর খতম হো যায় তো সারে মরমিট যায়গা, কুছ বচেগা নেই, ইসলিয়ে ইসকা সাথ কবি চুকলিবাজি মত করো, ইস বাত কা সাথ চুকলিবাজি মত করো, চালাকি মত করো, হর হালত মে জহাঁ আপকো 100% মালুম হ্যায় দ্যাট অ্যাকচুয়াল পাওয়ার ফ্লোয়িং থ্রু অ্যাকচুয়াল পাওয়ার অফ ভগবত তত্ত্ব বিজ্ঞান ভগবত কৃপা কা শক্তি বামন গোস্বামী মহারাজ যে বহ রই হ্যায় তো ইসি জায়গা জানা হ্যায়, ইসমে কই পলিটিক্স নেই চলে, ইসমে কই চালাকি নেই চলে, আদমি চালাকি করতে হ্যায় কাহাঁ সুবিধা মিলে, পটওয়ারি বুদ্ধি বিজনেসম্যান হ্যায় ব্যাপারী হ্যায় বনিয়া হ্যায়, ও নিরপেক্ষ হোকে দেখতা নেই কি ইয়ে মহারাজ কা পিছে রহে তো হামকো হর হালত মে কৃপা ভি মিলনা হ্যায়, আগে চল কে হো সকে থোড়া দেরি হোগা, ক্যুঁকি অ্যাবসোলিউট ট্রুথ সমঝনে মে সময় লগতা হ্যায়, আর সস্তা চিজ চুটকিলা ইয়ে সমঝনে মে সময় নেই লগতা, তো কিসকা পিছে আদমি জাদা হ্যায় ইয়ে গাধা কা মাপি ইয়ে দেখতা হ্যায়, কিসকা পাছে পয়সা জাদা হ্যায়, কিসকা পাছে ইজ্জত জাদা হ্যায় ইয়ে দেখতা হ্যায়, ইয়ে গাধা কা মাপি ইয়ে গাধা হ্যায় উল্লু ইয়েই দেখতা হ্যায়, কিসকা পিছে পয়সা জাদা হ্যায়, কিসকা পিছে প্রভাব জাদা হ্যায়, ক্যা প্রভাব হ্যায়, গৌরকিশোর বাবাজি মহারাজ কা যো প্রভাব হ্যায় দুনিয়া মে এক আদমি দিখাও তো জিসকা ইতনা প্রভাব হ্যায়, আপ তো দেখ নেই সকতে হো, অন্ধা হো, ইউ আর ব্লাইন্ড ইউ ক্যানট সি, अंधा हो देख नहीं सकते, परंपरा का विशुद्धता का साथ अगर कंप्रोमाइज करोगे तो इससे बढ़कर खुदकुशी करना अच्छा है, मैं बोल देता हूं, परंपरा का शुद्धता का साथ अगर आप कंप्रोमाइज करना चाहो इससे अच्छा है आप मरो, खुदकुशी कर लो, उतना डेंजरस नहीं है, क्योंकि आप तमाम समाज को मर रहे हो, ध्यान देना, किसलिए भगवान श्री कृष्ण उद्धव जी को दुनिया में छोड़ के जाना चाहता है, काल चर्चा किया, भगवान ने बताया उद्धव मैं जा रहा हूं तुमको रहना है और तुमको जितना सारे भगवत तत्व विज्ञान मैं तुम्हारा झोली में तुम्हारा आधार पर रख के जाना चाहता हूं, तुम्हारा जो आधार है यू आर ए वेरी गुड पॉट, जैसे जैसे इतना इतना जीवात्मा इतना देवता इतना सब कुछ रहने से, जीवात्मा भी यू नो देवता का रूप में कभी आ जाए जन्म ले ले, ये कोई बड़ा बात नहीं, भगवान कह रहे हैं उद्धव देखो ये जो बैसदेव जी गोस्वामी इतना सब मुनि ऋषि सारे रहने का बावजूद क्यों भगवत तत्व विज्ञान को सुखदेव गोस्वामी जैसा आधार पे आधारित कर दी, ध्यान से सोचना विचार बनाना, सारा दिन कौआ का माँ बिक्का का का ऐसा नहीं करना, चुप हो जाओ, बामन गोस्वामी महाराज कहते थे हे बाहरी विषय में इतना ध्यान नहीं देना, असली जो मसला है भजन का
इसमें अटेंशन दो, समय खराब नहीं करना। कौन सुने किसका बात है? हमरा सबाई राजा, हमारे राजा राजोत्रे, हम सब राजा है। अरे महाराजा तो है ही है, राजा नहीं हो तो महाराज तो है ही है, राजा का भी ऊपर है महाराज, है ना? सवाई राजा, हम लोग सब राजा है, कौन किसका माने? है बेकार, हम राजा खुद है। इतना मणि ऋषि, इतना सारे रहते रहने का बावजूद किस लिए श्रील वैष्णव देव गोस्वामी जी ने सुखदेव गोस्वामी का हृदय को छूना है? मेरे इस परमंश जन्म अजन्म अजन्म जन्मावधि ये परमंश है, इसका हृदय में अगर ये भगवत तत्व विज्ञान को रखा जाए तो मालामाल हो जाएगा दुनिया। कोई अगर कहे महाराज चुकलीबाजी किया, अपना लड़का को दिया दूसरे को नहीं, ऐसा मत सोचो। क्योंकि वैष्णव जी गोस्वामी पहले ही सोचा था, अगर हम डायरेक्टली इसको भगवत तत्व विज्ञान देने, सब आदमी कहेगा अपना लड़का को तो देगा ही, हाँ अपना लड़का है ना, इसीलिए वैष्णव गोस्वामी जी पहले से समझा ये इल्जाम लग सकता है। इसीलिए सुखदेव गोस्वामी जी को मिथिला का जो राजा है, समझ गया ना, जनक महाराज जी का पास पहुंच भेज दिया कि सर्टिफिकेट वहां से ला, तू जाके वहां से सर्टिफिकेट ला तो मैं सिखा, नहीं तो दुनिया इल्जाम देगा अपना लड़का को तो सबको ही देता है। हैं वैष्णव जी महाराज साक्षात भगवान है, ये तो शक्तावेश अवतार है, हैं साक्षात भगवान, साक्षात भगवान का शक्तावेश अवतार है। ऐसे भगवान श्री कृष्ण ने उद्धव जी को चुना है, ये एप्रोप्रिएट पात्र है जिसका श्रद्धा भक्ति अनन्य भगवत भजन, मेरा चरण में इसका लगन जो है, यही इसका क्वालिटी है, बस अब क्या चाहिए। उद्धव मैं सर्वजीव का अधीश्वर हूं, निखिल जगत अनंत ब्रह्मांड मेरे में स्थित है। अनंत ब्रह्मांड जो है ना, चतुश्लोकी भागवत में है ना, है भगवान ने बोला देखो ब्रह्मा जी को, जवा नाम यथा भाव यद रूप गुण कर्म कह तथैव तत्व विज्ञान वस्तुते मदनुग्रहात्, मैं कृपा करके तुमको दूं तो मिलेगा, जोर जबरदस्ती नहीं चलेगा, पार्टी पॉलिटिक्स चुकली नहीं चलेगा, नहीं चलेगी। रीते अर्थम यद प्रतीयत न प्रतीयत चात्मनि तद विद्वत आत्मानुमयम यथा वासु यथा तमहा यथा महांति भूतानि उतेषु उच्चावशेषु यथा महांति भूतानि उच्चावचेषु प्रविष्टन न प्रविष्टानि न तथा तेषु ते अहम। आई बात समय में, पहले बोला जवानाम यथा भाव यद रूप गुण कर्म कह तथैव तत्व विज्ञानम स्तुति मधु अहम एवासमेवाग्रे नान्यज्ज सहसत्प्रम पश्चात हम जदे तत्व जो अवशिष्य सोस्मी आम। उद्धव ऐसा कोई जगह ही नहीं है, अनंत ब्रह्मांड का कोने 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 बालू कण में धूलिकण हर जगह मैं हूं, मैं ओमनी प्रेजेंट हूं, मेरा उपस्थिति यहां हर जगह समान है, निखिल जगत मेरे में प्रतिष्ठित है अधिष्ठित है। इसीलिए एक दफे भगवान को पूछा गया, आप भक्तों का पीछे क्यों भागते हो, क्या दरकार है, आप मालिक हो चुपचाप बैठो आराम से। महाराज भगवान का काम है भक्तों का पीछे दौड़ना, किस लिए? भगवान ने उत्तर दिया जब मैं भक्तों का पीछे इसीलिए दौड़ता हूं कि भक्तों जब चले जाए तो उसका जो धूलिकण उड़ते रहे तो मेरा माथे में आएगा। अच्छा क्या कहते हो? यस, इसका नाम है भगवान, चरण धुलाने का धुलने का सेवा ले लिया, इसका नाम है भगवान। अनुब्रजामी अहम पुयेति अंग्रि ननुभि, क्या बताया भगवान?
बोले आप भक्तों का पीछे क्यों भागते हो? भगवान बोले अनुब्रजामी अहम पुयति अंग्रु रेणु अंग्री रेणु भी। मैं भक्तों का पीछे भागता हूं इसीलिए कि भक्त जाने का बाद तो चरण का धूलि उड़ता है आसमान में, और ये धूलि से मैं नहाना चाहता हूं क्योंकि मेरा अंदर में अनंत ब्रह्मांड है और भक्तों का चरण धूलि मेरा ऊपर पड़े मतलब पर दुनिया को कृपा मिलेगा। इसलिए उद्धव एक काम करो, आत्मन्यात्मनम मिक्षस्य। काल बताया था अपना अंदर में भगवान को देखो, पहले बोला हर वस्तु में मेरे को देखो, मेरा आनंद हर वस्तु में मेरे को दर्शन करो कोने कोने में, हर वस्तु में मेरे को दर्शन करो और मेरे में हर वस्तु का दर्शन करो। यूनिटी इन डाइवर्सिटी, डाइवर्सिटी इन यूनिटी। एक भी गलती हो जाए मायावाद, मायावाद विचार हो जाएगा। आत्मन्या आत्मनम इक्षस्यो, अपने को अनुभव करो। बहुत विचार बनाओ, आत्मानुभव तुष्टात्मा नान्तरायैर विहन्नसे। क्या बताया भगवान ने? बोला ये देखो आत्मनि क्षस्यो वितत आत्मनम मई अधीश्वरे। जब उद्धव को ऐसा करके उपदेश दिया, उद्धव थोड़ा चुप हो गया। उद्धव सोचते रह गए मैं श्री कृष्ण का दास हूं, दास का कार्य है सेवा करना, दास का साथ, दास का क्या काम है? मालिक का सेवा करना। उद्धव जी आज सोचा जे मेरा विचार था मैं भगवान का दास हूं सेवा करना, लेकिन एप्रोप्रिएट विचार करे, साइंटिफिक विचार करे तो दासों का काम है मालिक का आज्ञा को पालन करना। ये मोर स्पेसिफिक डिस्क्रिप्शन। मैं दास हूं, मालिक का आज्ञा जो है वो मानना पड़ेगा मेरे को। किसी भी हालत से अपने को संभाल लिया, दिल टूटने का हालत था, इसलिए उद्धव जी महाराज दो हाथ से कृष्ण का चरण का धूलि अपना सर पे, अपना वक्षस्थल पे रोते रोते पागल हो गया और ले लिया मस्तक में वक्ष में अपना भगवान हमारा, ये जो भगवान श्री कृष्ण का चरण धूलि लिए और एक प्रार्थना विनती किए, एक प्रार्थना विनती किए भगवान। भगवान ने विनती किए जे तुम्हारा चरण में मेरा मति रहे, तई में मति रास्ताम। रोते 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 चरण धूलि को अपना मस्तक पे वक्षस्थल में लगाते हुए और गिर एकदम विनम्र भाव से रोते हुए बोलने लगे, तई में मति रास्ताम, मतलब तुम्हारा चरण में ही, तुम्हारा चरण में ही मेरा लगन रहे, मति रहे, बस तुम्हारा चरण में मेरा मोती रहे, यही कृपा करो, इसमें सारे बन जाएगा। गुरु चरण में मेरा मोती रहे सारे बन जाएगा, दुनिया का कोई शक्ति नहीं है जो मेरे को उखाड़ सके। गुरु चरण में जिसका प्रीति है, प्यार है, जो गुरु सेवा कर रहा है, जो लघु सेवा नहीं कर रहा है, गुरु और लघु दो शब्द हैं,
आम आदमी इसको विचार नहीं करते। अरे पौपाद जी क्या सेवा किया गौर किशोर बाबा जी, क्या कपड़ा धोया, क्या रसोई बनाया, पागल है, पागल का विचार, पागल का माफी। पौपाद जी ने गुरु सेवा की, पौपाद जी ने गुरु सेवा की। दोनों दुनिया में दो चीज है, दुनिया में दो चीज का अल्टरनेटिव नहीं है, या तो भगवान का सेवा करो या तो माया का सेवा। मैंने हम माया का सेवा भगवान का दोनों में एक भी नहीं हो ही नहीं सकता। कोई अगर ऐसा तर्क उठाए, कोई अगर ऐसा तर्क उठाए तो महाराज हम भगवान का सेवा भी नहीं करेंगे माया का, वो हो ही नहीं सकता, ये होता ही नहीं, ये होता नहीं। या तो माया का सेवा करो या तो भगवान का, दोनों का बीच का कुछ होता नहीं, तो कहां से करोगे है? निर्विशेष हो जाओगे क्या? भगवान में मेरा मति रहे, गुरु चरण में नित्यानंद चरण में जिसका मति रहे, तमाम दुनिया उसका पीछे लड़े कुछ नहीं उखाड़ सकेगा, एक बाल भी उखाड़ नहीं सकेगा, ये मैं कह के रखता हूं। गुरु सेवा का इतना महिमा है, वो जानता ही नहीं गुरु क्या जी? थोड़ा लूची पूरी कचौड़ी खिला दो गुरु जी आया है, हो गया गुरु सेवा, पागल कहीं का। तई में मति रास्ताम, जिसका, और कृष्ण भी तो गुरु ही है, कृष्णम वंदे जगत गुरु, कृष्ण से आया है प्रथम एक्सपेंशन, प्रथम प्रकाश विग्रह बल्लभ जी महाराज गौरांगों का प्रथम प्रकाश विग्रह नित्यानंद, वो तो गुरु ही है। गुरु चरण में मति रहे इसका मतलब नहीं है जो मनुष्य रूपी हमारा गुरु जी है उसका चरण देख लिया जे उसका चप्पल है 6 नंबर साइज, ये नहीं। गुरुचरण में मति रखने का मतलब ओरिजिनली टोटल जो गुरुचरण है, ओरिजिनल गुरुचरण में गुरु तत्व में गुरु परंपरा में आस्था रखने। कोई पागल अगर मैं तो गुरुचरण को प्यार किया सेवा किया हमारा कुछ नहीं हुआ, तुम्हारा कुछ नहीं होने वाला, तुम समझा ही नहीं गुरु तत्व क्या है, अगर समझते तो ऐसा नहीं हालत पैदा होता। गुरुचरण वो सोचता है मायावादी बेल्ट जो है वहां ज्यादा, गुरुजी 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 जय गुरुजी जय गुरुजी, एक थप्पल लगा बेटा कुछ समझता ही नहीं गुरु तत्व। गुरुजी में प्यार है छागल कहीं का, क्या प्यार है, क्या प्यार है, क्या समझता है, गुरुजी गुरुजी बोल रहे, कुछ नहीं समझता गुरु तत्व। ये जो है विचार है तमाम गुरु तत्व में प्रतिष्ठित होना, इसीलिए ये शब्दों देके मैं शुरुआत किया। गुरु चरण में गुरु तत्व में जिसका प्रतिष्ठा नहीं हुई उसका लिए भजन का शुरुआत हो नहीं सकता, संभव नहीं है। तई में मति रास्ताम, ये विनम्र प्रार्थना है उद्धव जी का, प्रार्थना है भगवान का चरण में, तुम्हारा चरण में ही मेरा लगन लगे रहे, बस इतना ही चाहिए, बाकी सब अपने आप हो जाएगा। ठाकुर जी को बताएं आपने मेरे को त्यागी बनकर विषय से छुटकारा लेकर एक किस्म का सन्यास जैसा ही है, आपने तो मुख से सन्यास नहीं बोला लेकिन ऐसा बोला एकांत रूप में, ऐसा ही बोला कुछ इशारा दिया जो तुम हमको त्यागी बन के डिटैचमेंट जगत जगत का जो विषय है इसे लगन हटाकर एक किस्म का सन्यासी है ऐसा करके तुम हमको बताएं पृथ्वी पर्यटन करो, ये आदेश आपका है। लेकिन मेरा जैसा विषय आसक्ति किसी का नहीं है, मेरे लिए तो ये बिल्कुल असंभव है। तुमने मेरे को आदेश दिया जे मेरा कल्याण कर कथा जगत का सामने पेश करो, जगत का कल्याण करो। मैं कैसे करूं, मैं गिरा हुआ इंसान हूं, मेरा मापिक दूसरा कोई विषयी आदमी है नहीं, मैं कहां से करूं है? तुमने बोला जे मेरा कल्याण का बात है अर्थात भगवत कथा और जगत का कल्याण का कथा का बारे में बात उठाए, मैं ये सब कुछ समझता नहीं हूं, मेरा बुद्धि बहुत कम है। आप ऐसा करो
अब ऐसा कृपा करो जैसा आपका आदेश को मैं पालन कर सकूं, वह इतना ही काफी है। जैसे सनातन गोसाई को भगवान जब आदेश किए, सनातन चैतन्य महाप्रभु के चरण को माथे में रख दिया, अब बोले मेरा माफी गिरा हुआ इंसान का लिए इट इज क्वाइट इम्पॉसिबल। हाँ ये हो सकता है कि आप अगर वादा करो कि जब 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 जो चीज मेरे से करवाना चाहो तो ये मेरा सामने प्रकटित हो जाए, ये कर दो आशीर्वाद। जब मेरा ख्याल आएगा ये करने के लिए आप प्रेरणा से आपका, तो ये तुरंत मेरा सामने सब ये सब आते रहे, मेरा गलती ना हो जाए। उद्धव जी बड़ा चतुर है। उद्धव जी बोले देखो मैं उतना तो जानता नहीं हूं, मैं इतना जानता हूं जे आपका कृपा से असंभव भी संभव है। मैं इतना जानता हूं आपका कृपा से क्या नहीं संभव है। किम अलभ्य तई प्रसन्ने, किम अलभ्य तई प्रसन्ने, तुम प्रसन्न हो जाने से क्या कुछ नहीं हो सकता है। मैं कुछ नहीं समझता हूं, इतना ही कृपा करो जैसे आपका आदेश अनुज्ञा आपका जो आदेश है इसका पालन कर सके, इतना ही कृपा करो। और ऐसा ही शिक्षा तरंग चराओ मेरा हृदय में जैसे सारे तत्व विज्ञान प्रकट हो जाए। अनुस्वाधी वृत्तम, जैसे अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण को बताया था ना, स्वाधी माम त्वम प्रपन्यम, स्वाधी माम त्वम प्रपन्यम, आपका चरण में हमने शरणागत हुआ, आप मेरे को सिखाओ पढ़ाओ, मैं कुछ जानता नहीं, स्वाधी माम त्वम प्रपन्यम। लेकिन इस विचार में थोड़ा फर्क है। अर्जुन में यद्यपि बोला, अर्जुन का विचार उद्धव का विचार एक नहीं है, कंफ्यूजन नहीं करना। जब भगवान श्री कृष्ण के सामने अर्जुन ने जब फटकार लगाया भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को, अंतिम में भगवान श्री कृष्ण का सामने ये कहने के लिए मजबूर हो गया, ये बोला स्वाधी ममताम प्रबन्न, आपका चरण में शरणागत तो हुआ है, आप कर लो थोड़ा सिखाओ। लेकिन फिर भी जिस टाइम में अर्जुन ने बताए कि स्वाधीमम तम प्रपन्नम, उस समय भी अर्जुन का अंदर में ये जो दूजा भाव, ये कैसे करे ना करे, थोड़ा ये भी समाप्त तो नहीं हुए। लेकिन उद्धव का इधर बात अलग है। अगर आप बोलो कि क्यों नहीं है महाराज, बोले अगर होता तो कोई क्वेश्चन नहीं पैदा होता, भगवान ने बोला युद्ध करो बस हो जाता खत्म। अब भगवान ने बोले युद्ध करो, युद्ध तुम्हारा फर्ज है, क्यों करे कैसे करे ये होना कि उचित है क्या, अरे आप नियोजोशी आप खुद उपदेश दे रहे हो ऐसा ऐसा, अब बोल हमको एंगेज कर रहे हैं युद्ध में, कैसा बात है। मतलब अर्जुन का हृदय में तब तक का भी संशय संदेह का अवसान नहीं हुई। लेकिन उद्धव का बात ऐसा नहीं, ये भगवान का अरेंजमेंट है, ऐसा नहीं कि अर्जुन नीचा है उद्धव ऊंचा, ऐसा नहीं बोल रहा है, ये भगवान का अरेंजमेंट है। भगवान ने ही अर्जुन को ये ऐसा एक प्लेटफॉर्म में खड़ा कर दी जो जहां अर्जुन का संशय संदेह पैदा हुआ और इतना क्वेश्चन आया, अगर आप बोलो कि महाराज अर्जुन का ऐसा कैसे, अर्जुन तो खुद बोला स्वाधीमान तम, अगर स्वाधीमान तम प्रपन्यम तो इसका बाद इतना बहस कैसे आएगा, तर्क कैसे आएगा, क्यों करूं कैसे करूं। अगर तुम शरणागत हो तो मैं जा बोलना ही करो युद्ध करो, ये तो ठाकुर जी का खेल है। अगर अर्जुन के अंदर में इतना सारे प्रश्नों क्वेश्चन नहीं पैदा होता तो गीता कहां से पैदा होता, पैदा मतलब इटर्निटी प्रेजेंट, पैदा होने का मतलब प्रकाशित होना। ऐसा नहीं कि मैंने गलत सिद्धांत तो बोला ये गीता पैदा हो जाए, नहीं, गीता इटर्नली प्रेजेंट, गीता गंगा गीता स्नानम है ना। गीता सुगीता कर्तव्या किमान नहीं शास्त्र विस्तर वही,
जासयम पद्मनाभस्व मुख पद्मात विनिश्चितः, ऐसा सुना भी है बहुत बार। लेकिन इधर जो उद्धव का जो विचार है तो थोड़ा फर्क है, या उद्धव का हृदय में बिल्कुल डिटैचमेंट पैदा हुआ फिर भी विनम्र बोल रहे मैं विषयी हूं। ये नियम है, भक्तों का नियम है, जितना भजन में आगे बढ़ो उतना ही उसका विनम्र भाव का पैदा हो जाता, ये स्वाभाविक है। तो इसलिए उद्धव जी ने भगवान के बताए, मैं इतना कुछ समझता नहीं, मैं इतना जानता हूं आपका अगर कृपा मेरे पर हो जाए तो आपका आदेश पालन करना मेरे लिए बड़ा बात नहीं हो सकता। लेकिन एक बात है, क्या प्रचार करना है, क्या आचरण करना है, मैं कुछ नहीं जानता, मैं आपका पीछे बस आपका पीछे रहा, आपका आपका नमक खाया, इतना ही है, मैं जानता नहीं कुछ। अनुषाधी भृत्वम, आपका जो भृत्य हूं मैं, आपका जो मैं भृत्य हूं, दास हूं, मेरे को सिखाओ, थोड़ा थोड़ा शिक्षा तरंग चढ़ाओ मेरे हृदय में, थोड़ा शिक्षा तरंग चढ़ाओ। क्योंकि आप अगर चले जाओगे ऐसा कोई तो मिलेगा नहीं, जब आप जैसे उपदेश करोगे ऐसा उपदेश करने वाले कोई होगा, आपका कोई अल्टरनेटिव है? तुम छोड़ के कौन मेरे को इतना प्यार से उपदेश दे, इतना ज्ञान विज्ञान को शिक्षा दे, मैं तो भूखा हूं। तुमको खोने का बात, मैं तो पागल बन जाऊं, पहला बात है। ये जो डिटैचमेंट विरह का वेदना है ये अभी हुई नहीं, अभी आप गया नहीं, अभी आप दुनिया से गया नहीं, आप मेरा सामने बैठे हुए, लेकिन अभी मेरा अंदर में बेचैनी पैदा हो गया कि ठाकुर जी से लगे, अगर सामने है अब जाने का तैयारी कर रहे हो, इसी में मेरा ऐसा हालत है, मैं विचलित हो गया। ये भावी, ये जो भावी विरह, अभी विरह, अभी भगवान है सामने, फिर भी ये बहुत जल्दी ये विरह आने वाला है, ये सोच के मैं पागल हो गया हूं, और मेरा निर्वेद पोषित हुआ, कुछ अच्छा नहीं लग रहा है, मेरा निर्वेद पैदा हुआ हृदय में, मेरा हृदय में निर्वेद पैदा हुआ, अब कुछ नहीं अच्छा लगता है, चारों ओर से देखे अंधेरा ही अंधेरा है, कोई सहारा नहीं है, चारों ओर में देखे किसका शरण में जाए, कैसे जाए, चारों ओर अंधेरा छाया हुआ लगता है, क्योंकि तमाम दुनिया का तुम आश्रय हो, नारायण, नार मतलब आश्रय, तुम ही जीवों का दोस्त हो, असली दोस्त अगर कोई है तो ये परमात्मा है, तुम तमाम जीवों का दोस्त बन के रहते हो, दुख में सुख में हर हालत में, दुख सुख जो है ये तो एक फिक्टिटस टर्म है, ये सुख का दुख जो है ये इटर्नली इसका कोई एग्जिस्टेंस है, नित्यकाल का उपस्थिति नहीं है, ये आता जाता है। असली बात तो यह, सुख का दुख बोल के कोई टर्म शब्द नहीं होता, ये नहीं होता, क्योंकि पास्ट अतीत वर्तमान और भविष्य, अतीत वर्तमान और भविष्य, अतीत वर्तमान और भविष्य का बैकग्राउंड में, अतीत वर्तमान और भविष्य का बैकग्राउंड में ये जो सुख का दुख, इसका कोई एग्जिस्टेंस है नहीं, जिस वस्तु का इटर्नल एग्जिस्टेंस नहीं है वो सद वस्तु नहीं हो सकता, असद वस्तु है, अनित्य है। जीवात्मा चिन्मय है, जीवात्मा का साथ दुनिया का कोई ताल्लुका है नहीं, जीवात्मा का साथ सुख दुख का कोई ताल्लुका है नहीं, फिर भी ये माया देवी का एक चालाकी है, एक मैजिक स्पेल है, माया के द्वारा प्रभावित होकर देहात्म बुद्धि, माया का द्वारा प्रभावित होकर
देहात्म बुद्धि पैदा होने का बाद मैं दुखी मैं सुखी ऐसा अनुभव पैदा होता। लेकिन जब भी आत्मज्ञान पैदा हो जाए तुरंत ये गलत फहमी दूर हो जाए। जितना सारे अज्ञान है, जितना सारे अज्ञान है, अविचार है, सारे पैदा होता है अज्ञान से, माया से। जिस समय तत्व ज्ञान का पुरुष परिस्फुरन हो जाए हृदय में, जिस समय तत्व ज्ञान का परिस्फुरन हो जाए हृदय में, उसी वक्त माया गायब। उसी वक्त माया गायब जिसी समय तत्व ज्ञान पर, बोले महाराज ऐसे धीरे धीरे होगा ना, धीरे धीरे नहीं, जदैव तदैव ऐसा। जर ही सत्संगम तर ही तदैव सदगतो परावर ऐसे तो ही जायत। ऐसा नहीं कि सत्संग आज हुआ अच्छा खासा सत्संग आज हुआ अकाल होगा तत्व ज्ञान, ऐसा नहीं है। जैसे गुरुवर्ग ने उदाहरण दी, एक मकान है ये पड़ा हुआ है, कोई घुसता नहीं, सालों से पड़ा हुआ है, कोई घुसा ही नहीं उस अंदर। उस समय अगर सरकार का आदमी राइफल आग टॉर्च सब लेके अगर अंदर में घुसे, उसको इन्फॉर्मेशन है ये जो गिरा हुआ है, ये जो मकान है, इसका अंदर में सोना चांदी है, जेवर है, इन्फॉर्मेशन मिली, और सरकार से सरकार का ऑफिसर लोग आए और तमाम हथियार लेके आए और टॉर्च लेके आए, महाराज मशाल लेके आए, आग जला के, अब जब आग जला के इतना सालों साल पड़ा हुआ है, सौ साल उसका अंदर में जब घुसे, क्या लाइट आने में क्या टाइम लगेगा क्या है? 200 साल से पड़ा हुआ है, इसका मतलब ये नहीं है कि रोशनी आने में 200 साल लग जाएगा। है तो 200 साल से पड़ा हुआ है, हो सकता 150-200 साल से पड़ा हुआ है, इसका मतलब ये नहीं है कि 200 साल से पड़ा हुआ है इसलिए रोशनी लाइट आने में 200 साल लग जाए, ऐसा तो नहीं। जब ही लाइट लेकर अंदर पहुंचो सब दिखाई पड़ेगा, अरे महाराज साफ है यहाँ, ये सब है, उरी बाप रे बाप, सब दिखाई पड़ेगा, तुरंत हो जाता है। उद्धव जी कह रहे हैं कि आप छोड़कर मेरे को कौन ऐसा दर्द भरा वाणी से मेरे को उपदेश दे, तुम ही हो एक अनंत ब्रह्मांड का दोस्ती तुमसे है, किसी चीज से ना तो पत्नी पति ना तो बीवी बच्चा किसी से कोई मतलब है, माता पिता नहीं, मेरा कोई रिलेशन नहीं है, मैं फॉरेनर हूं, मैं पहुंच गया या कहां आ गया भाई, ये फॉरेनर है, पासपोर्ट चाहिए, वीसा चाहिए, और जाने का समय लात भी लगेगा पीछे में, जा भाग यहां से, इतना हंगामा मचा के मैं दुनिया में आ गया, कैसे आया, गलती किया और क्या, ये फॉरेन कंट्री है, जैसे हम बोलते हैं ना फॉरेन में जाएंगे, फॉरेन कंट्री, अरे यही फॉरेन है, कहां फॉरेन में जाना चाहता है पागल, यही फॉरेन है, हमारा जगह नहीं है ना, ये दुनिया में पैदा हुआ यही फॉरेन है, इसमें चलो जल्दी जल्दी भागो यहां से, कुछ भी विपत्ति आ सकता है, चलो। आदमी सब बैठा आनंद लेकर, अरे हम खाओ पियो जियो, कितना सुंदर इतना शानदार बिल्डिंग है, पिताजी ने बताया मेरे लिए बनाया, ये छोड़ के जाए थोड़ी है, अच्छा रह जाओ अनंत काल के लिए रह जाओ, देखे हिम्मत, मतलब ये है दुनिया का किसी वस्तु और व्यक्ति का साथ ना तो कोई मेरा रिलेशन है, मां तो कोई रिलेशन ना तो रहा ना तो रहेगा, कुछ नहीं है, सिर्फ भगवान आप मेरा दोस्त हो, जन्म जन्म अनंत काल आप ही मेरा दोस्त हो, मैं समझा नहीं,
आप ही मेरा दोस्त हो, जन्म जन्म अनंत काल ये परमात्मा जो है भगवान है यही मेरा दोस्त है, ना तो मेरा बैंक का अमानती पैसा मेरे को बचाने वाला है, ना तो दुनिया का कोई डॉक्टर है मेरा मौत आने के साथ बचा देगा। ऐसा तो कहावत है, मौत आने से कोई रोक नहीं सकता। डॉक्टर भी बोलता है अब खुदा का ऊपर अल्लाह को बुलाओ, हम कहें मैं क्या करूं, ठाकुर जी को बुलाओ, तब याद आता है ठाकुर जी का। आए आराम करो तो ठाकुर जी का याददाश्त नहीं रहता, गुरु वैष्णव अरे वो होता ही है, ऐसे गुरु जी कहते रहते हैं, गुरु जी का काम ही है ऐसा। कौन इतना सुने, जिएगा कैसे इतना सुनने से, जिएगा कैसे हैं? अरे जिसको लिबर्टी समझ के बैठे हो, जिसको आप सोच के सकते हो मेरा मैं स्वाधीन हूं, जिस परिस्थिति को आपने समझ के बैठे हो जब मैं स्वाधीन हूं, आई एम एंजॉइंग लिबर्टी, लेकिन आप जानते नहीं हो, जिसको आप लिबर्टी कर रहे हो इसको ही पराधीनता कहा जाता है, इसको स्वाधीनता नहीं कहा जाए। जिसको तमाम दुनिया का आदमी, लिबर्टी समझ के बैठे हुए हैं, दैट इज कॉल्ड एक्चुअल बंडेज। जिस दुनिया का आदमी, जिसको लिबर्टी समझ के बैठे हुए हैं, दैट इज कॉल्ड एक्चुअल बॉन्डेज। अरे हैरान की बात मारा, नहीं कुछ हैरान का बात है ही नहीं, सोचो समझो। जो आप लिबर्टी समझते हो मनमानी काम करेंगे, अरे बहुत सारे देख लिया, चलो अपना मनमानी चलो, कौन बोला है हमारा बात मानो, तुम्हारा तकदीर अच्छा है तो मानो, नहीं तो मरो चूल्हे में जाए, मैं क्या करूं। जिसको दुनिया का आदमी, जिसको लिबर्टी समझ के बैठे हैं, इसका ही नाम है बॉन्डेज। अच्छा हाँ, ये लिबर्टी, ये सचमुच लिबर्टी नहीं है। जो लिबर्टी घोषित किया गया इंडिया में, घोषित किया गया दुनिया में, दैट इज नॉट एक्चुअली लिबर्टी, ये माया का गुलामी है। आप बोला ना, आपको दो ऑप्शन है, एक तो भगवान का सेवा करो, नहीं तो माया, दोनों में एक नहीं करेंगे होता नहीं, एक करना ही पड़ेगा, इट्स अ मस्ट। या तो भगवान का सेवा करो, भगवान का नहीं सेवा करो तो आंखें मूंद के मैं कह सकता हूं आप माया का सेवा कर रहे हो। एक पक्का साधु का पीछे अगर नहीं हो, भजन बोल के कोई चीज बनेगा नहीं, तीन सत्य बोल दिया मैंने, इतना मेरा विश्वास है। तो दुनिया का आदमी जिसको लिबर्टी समझ के बैठे हैं, दैट इज कॉल्ड एक्चुअल बॉन्डेज। माया देवी का द्वारा ये बॉन्डेज है, इसीलिए भक्तिविनोद ठाकुर ने कीर्तन ने एक सुंदर कीर्तन बताए। और इसने में जो इतना बुद्धि कम वाले हैं वो कैसे भगवान का भजन करें, क्योंकि चैतन्य भागवत में लिखा हुआ है जे जौन कृष्ण भजे स्वयं बड़ो चतुर। जो कृष्ण भजन करने वाले बड़ा चालाक होता है, वो जानता है कि प्रभुपाद कहते हैं कृष्ण भक्त शैतानों का शैतान है, क्योंकि उसका शैतानी का अंत करने वाले हैं। आर केनो माया जाले परीते च जीव मिनो नहीं जानो बद्ध होए रवे तुमि चिरो दिनो अति तुच्च भोग आसे बंदी होए माया पासे रहिले विकृत भावे द्वंद्व यथा पराधीन। এখন চেতন পেয়ে কৃষ্ণ কৃপা সিন্ধু জলে অনায়াসে থাকো তুমি হয়ে কৃষ্ণ প্রেমাধীন। কিতনা সুন্দর কীর্তন হ্যাঁ, ইতনা বুদ্ধি কম হ্যাঁ, এই কীর্তন কবি সমস্যা নেই, ইতনা ইজি হ্যাঁ, তো তত্ত্ববিজ্ঞান সমঝকে ইসো সমঝনা বহুত মুশকিল হ্যাঁ, লেকিন ভক্তিবিনোদ ঠাকুর কা এক কীর্তন
ये काफी है, काफी है, मोर देन एनाफ। आर कैनो माया जाले परिचित परितेच जीव मीनो, जीव को ये तमाम जीवों को मीन मछली का साथ तुलना किया। मछली जैसे पानी में इतना चंचल है, इतना चंचल है, इधर उधर भागते रहते आराम से। वो सोचते हैं एक मछली जो है वो अपने को कंफर्टेबल मानते हैं पानी के अंदर, टट्टी पे सब खाऊं, थोड़ा केचुआ खाऊं, आ हा हा कितना सुंदर जिंदगी है मेरा, ये मछुआ ये मछुआरे का जी ये मछली जिंदगी जो है मेरा बढ़िया है। हर आदमी सोचता है, जो आदमी जिस पोजीशन में है वो सोचता है मैं ठीक हूं, ए छोड़ दो इसी शरीर में मैं रहूं, ऐसा ही विचार है। आर कनो माया जाले परितेचो जीव मीनो, जीवों को मछली का साथ तुलना किया गया। भक्तिमंड कह रहे हैं हे जीव मीन, हे जीव मछ मछली, क्यों तुम माया का नेटवर्क में आ रहे हो। आर कनो माया जाले परितेचो जीव मीन, क्यों क्यों फंस रहे हो, क्यों फंसने आ रहे हो नेट में, नेटवर्क में माया देवी का। आर कहनो माया जाले परितेचो जीव मीनो, नहीं जानो, तुमको मालूम नहीं है, तुमको क्या मालूम नहीं है, तुमको क्या मालूम नहीं है, क्या जिंदगी भर पछताओगे। शिल भक्ति वाला तित्तु कृष्ण कहता था दिल्ली का लड्डू है, जो खाया वो पछताया, जो नहीं खाया वो भी पछताया। अब थोड़ा चाक लो, देखो क्या होता है। दिल्ली का लड्डू है, जो खाया वो पछताया, जो नहीं खाया वो भी पछताया। अब क्या किया जाए, कहां जाए। भक्तिमंटा करे समझा नहीं है क्या, अभी तक समझा नहीं है। आर कहनो माया जाले पुरी जो जीव मीन, तुमको मालूम नहीं है, नहीं जानो बद्ध हे रोबे तुम चिरो, अरे रह जाओगे बद्ध होगे, अरे मैं लिबर्टी है ना, 15 अगस्त स्वाधीन हो गया देश, मैं भी स्वाधीन हूँ। स्वाधीन मतलब क्या, कुछ भी करो, कोई बोलने वाला नहीं। लिबर्टी मीन वट एवर आई लाइक आई कैन डू, लिबर्टी मीन आई कैन ब्रेक ऑल रूल्स एंड रेगुलेशन ऑफ सोसाइटी, एवरीथिंग आई कैन डू, यही तो लिबर्टी है आपका और क्या। अरे मेरा माताजी हार्ट की बीमारी है, थोड़ा माइक को थोड़ा कम कर, अरे आपका माँ मरने जाए, मैं मेरा मेरा भैया का शादी है, आपका माँ मरे मैं क्या करूं, मेरा नहीं क्या, ये हमारा स्वाधीनता है, दैट इज कॉल्ड माई लिबर्टी, समझा। ये लिबर्टी है, कुछ भी करो, अरे चलो अरे स्वाधीन हो गया मतलब कुछ भी करो, चोरी बटपारी कुछ बोलने वाला नहीं है, साधु समाज में भी बोलने वाला नहीं है, अरे करो हम सब राजा है महाराज है, कुछ भी करे कौन बोलने वाला है। और लिबर्टी का एक फिलोसोफर इंग्लैंड का, इंग्लैंड का एक फिलोसोफर लिबर्टी ये जो शब्द है इसका एक्सप्लेनेशन दिया, मेरे को बहुत अच्छा लगा बचपन में पढ़ा। लिबर्टी मीन्स कर्टेलमेंट ऑफ योर ओन राइट फॉर द सेक ऑफ अदर्स, so that mutual interest can be protected and final goal can be attained. Last line मेरा add है, मैंने add किया, बड़ा अच्छा लगा। ये material meaning है, ये भी अप्राकृत meaning, अप्राकृत meaning तो कीर्तन में है। भक्तिवीन ठाकुर जो कह रहे हैं वो इंग्लैंड का हो या फ्रांस का हो या पंजाब का हो, कोई philosopher है, मैं सुनने वाला नहीं हूँ। ये कितना सुंदर बताया, लिबर्टी मीन कार्टेलमैन ऑफ योर, तुम्हारा जो मनमानी है इसको कंट्रोल में लाओ, तुम्हारा आचरण तुम्हारा एक्टिविटीज कई दूसरे के लिए मुसीबत ना हो जाए, दूसरे के लिए अशांति ना बन जाए, और ऐसा आचरण और करो, ऐसा कंट्रोल में लाओ, अपना लिबर्टी को ऐसा कंट्रोल में लाओ जैसे आपस में एक दूसरे का जो इंटरेस्ट है इसका भी पढ़ाई है, तुम्हारे की माइक चलाना है तो आपस में अंडरस्टैंडिंग कर लो, ठीक है हम 2 घंटा माइक चलाएंगे, भाई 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 साहब मैं 2 घंटा चलाएंगे, ठीक है चलो, इसका परीक्षा है बच्चा का,
अब तुम्हारा भाई का शादी है, दोनों में टकरावत हो गया, अरे हम क्या करें, मरे, ऐसा नहीं होनी चाहिए ना, सब एडजस्टमेंट। ये जो आपस में जो एडजस्टमेंट हिलमिल, ये लिबर्टी का राइट एप्लीकेशन हो सकता है, क्योंकि तमाम एज ए होल, एज ए होल, ये तमाम एज ए होल फॉर द होल कंट्री इट कैन गिव बेनिफिट। लिबर्टी मीन कर्टेलमेंट, लिबर्टी मीन्स कर्टेलमेंट ऑफ योर ओन राइट फॉर द सेक ऑफ अदर्स, सो दैट म्यूचुअल इंटरेस्ट कैन बी प्रोटेक्टेड एंड फाइनल गोल कैन बी अटेंडेड। हाँ ठीक है, चलो मेटेरियल एक्सप्लेनेशन है ही है, लेकिन हम लोगों को सुनना है भक्तिविनोद ठाकुर का विचार। आर कैनो माया जाले परिचय जीवामिनो, ना ही जानो, जानते नहीं हो क्या, बद्धो हे रोबे तुम चिरोदिनो, तुम चिरोदिन बद्धो के रह जाओगे, इसको तुम, इसको तुम लिबर्टी मन के बैठे हुए हैं, और इसका बात बताए, आर कैनो माया जाले परिचय जीवामिन, नहीं जानो बद्ध हो रवे तुम्हें चिरोदिन। आज दूसरा लाइन में बताएं, तो तुम जैसे एक दंड है, एक डंडो को, एक डंडा को सीधा रखो सीधा रहेगा, और इसको सुला के रहो सुला के रहेगा, माया का प्रभाव के, माया का प्रभाव के द्वारा दंडो जथा पराधीनो, एक लकड़ी का डंडा, इसका जैसा कोई लिबर्टी नहीं है, जैसे रखे वैसे रहे, सीधा रखो सीधा, सुला के रखो सुला के रहे। और एक एग्जाम्पल है, भागवत जी महापुराण में गुरु जी कहते थे अक्सर, विकृतोर पशुर यथा, विकृतो पशुर यथा, जैसे मैं पेट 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 में गया, पशु का हाट, पशु का मार्केट पेट, वहां जाके एक एक गो माता को लेके आए, आके मैंने क्या किया, जेठ महीना में एक खड़ा धूप में खड़ा कर दी, अब गौवा गो माता के कहेगी क्या, ते मेरे को क्यों खड़ा किया धूप में, तेरा कष्ट हो रहा है मेरा नहीं हो रहा है क्या, निकल चल इधर से, ऐसा नहीं बोले, जैसे रखो ऐसे रहे। एक गाधा को खरीद के लाओ, वो गाधा घोड़ा है कोई भी हो, पेट में जाके पशु का मार्केट लेके खरीद के आओ, और कुछ नहीं बोलेगा ना, क्या बोलेगा, कुछ नहीं बोलेगा ना, क्या बोलेगा, कुछ नहीं बोलेगा। ऐसा ऐसा उदाहरण दिया भागवत जी महापुराण में, श्रीमद भागवत जी महापुराण में दिया हुआ है, विकृतो पशुर यथा, जैसे एक पशु को बिक्री कर दिया हमने, तुमने लेके गया और घर में जाकर मैदान में खड़ा कर दिया, ना तो पानी दिया, ना तो दाना पानी दिया, कुछ नहीं दिया, अब वो क्या चाहिए, वो क्या बोलेगा, है मेरे को लाया है, दो घंटा लगा, अब खाना मैंने दे, कुछ जिन्हें बोल, मतलब ये है, इसका जैसे कोई लिबर्टी नहीं है, जैसे रखो ऐसे रहे, अब कहने का टाइम में तो कह दो, पालन करने का रहे तो करे कि नहीं करोगे, करोगे क्या, है सीताराम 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 कहियो, जय विधि रखे राम तय विधि रहियो, बोलना बहुत आसान है, हैं, बोलना बहुत आसान है, लेकिन पालन करने जाओ तो देखेगा खटिया खड़ा हो जाएगा। सीताराम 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 कहियो, जय विधि रखे राम तय विधि रखियो, तय विधि रहियो, हैं, बोलना इजी है। विकृतो पशोर यथा, ये उदाहरण भी आता है, गुरु जी मेरे को उदाहरण दिए थे, शरणागत का लक्षण दिखो, ये क्या है, हमने ये आपका सन्यास का दंड है, अच्छा ये दंड कैसा है, खड़ा हुआ है, कब से है, जब से रखे, अच्छा अब आप सुला दो दंडों को, सुला दिया, कब उठेगा, वह जब उठाओगे, मतलब अपना कोई सेल्फ डिजायर नहीं है, अपना कोई मनमानी नहीं है, कोई सेल्फ डिजायर, इसका स्मेल भी नहीं रहनी चाहिए, भगवान का इच्छा मेरा इच्छा, प्रभुपाद का इच्छा मेरा इच्छा, चाहे कुछ भी हो, जितना आक्रमण हो जाए, जितना भी हमारा कुछ भी हो जाए,
लेकिन करना पड़ेगा, चाहे उधार करके, फिनेंशियल क्राइसिस है तो मार्केट में मैं बहुत उधार किया करके इतना किताब छपवाया, कोई बिक्री करने के लिए, नॉट टू डू बिजनेस, बिजनेस करने के लिए नहीं किया, क्योंकि मेरे को आज्ञा पालन करना है, इसीलिए किया। कोई लाभ प्रॉफिट एंड लॉस दिखाने, अरे मेरा क्या लाभ है ये करने से, ये तो मेरा घाटा है, अरे छागल कहीं का जिंदगी भर घाटा, ये विचार किया। घाटा तो है ही है, पारमार्थिक कोई संपत्ति नहीं तो घाटा ही तो है, और क्या है, हैं? और क्या है, घाटा ही तो है ये। तो भक्तों डाउर कह रहे हैं, एक डंडो जैसे कोई लिबर्टी नहीं है, जैसे खड़ा कर दो सुला दो ऐसे रहे, रोहिले विकृतो भावे, विकृतो मतलब डिफॉर्म, विकार प्राप्त हुआ तुम्हारा हृदय। क्यों? क्योंकि आत्मा का जो स्वाभाविक वृत्ति है स्वस्थ, स्वस्थ कंडीशन, ये तो कृष्ण का जीवे स्वरूप है, कृष्ण नित्यदास, इसीलिए भक्तों ने ये शब्दों को यूज किए, भक्तिमन ठाकुर ये शब्दों को यूज किए इसीलिए कि विकृत भावे, रहिले विकृत भावे दंडो यथा पराधीन। विकृत तो इसलिए बोला क्योंकि जीवे स्वरूप है कृष्ण नित्यदास, ये तुमने भूल गया, और तो माया का दासत्व कर रहे हो, ये तो विकार छोड़ के और क्या, विकारी तो है। रहिले विकृत भावे, रहिले विकृत भावे दंडो यथा पराधीन, एक दंडो का जैसे अपना कोई लिबर्टी नहीं है, जैसे भी रखो, जैसे भी चलाओ, जैसे सुला के रखो, खड़ा करके ऐसे क्यों ऐसा कर रहे हो। भक्ति मंडल कीर्तन में कह रहे हैं, रोहिले विकृतो भावे दंडो यथा पराधीन। अरे दंडो का मापिक आप लिबर्टी समझते हो, पागल, ये लिबर्टी नहीं है, ये लिबर्टी नहीं है। दूसरे लाइन में भक्ति मंडल कह रहे हैं, अभी भी टाइम है, इट इज नेवर टू लेट। कभी आदमी किसी ने बोला इट इज टू लेट, बट एक्चुअली पोपात का विचार है इट इज नेवर टू लेट इन स्पिरिचुअल लाइन। टू लेट बोल के हम छोड़ दिया, अरे क्या करे, बहुत देर हो गया, अब हो नहीं सकता, ऐसा नहीं होता। ये दुनिया भर का विचार है, गलत विचार है। भजन रास्ते में कभी लेट बोले, फिर भी बोल दिया, लेकिन इट इज नेवर टू लेट, क्योंकि कम से कम तो कुछ तो होगा, कम से कम तो कुछ होने वाला है, कॉन्शियसनेस आएगा। गुरु वैष्णव का गाली खाते खाते, थप्पड़ खाते खाते कुछ तो होगा, नहीं होगा क्या, क्यों नहीं होगा, तो प्यार देता है ना गुरु वैष्णव, इससे बढ़कर प्यार किसी का नहीं है। करोड़ों माइया करोड़ों पप्पा एक ग्रुप में कर दो, भारी पड़ जाएगा, गुरु वैष्णव का इतना प्यार है। भक्ति ठाकुर कह रहे हैं कीर्तन में, एखोनो चेतन पे, अभी भी टाइम है, गुरु वैष्णव का संग करो, कीर्तन करो, सुनो, एखोनो चेतन पे, अभी भी चेतन प्राप्त कर लो, और कृष्ण कृपा सिंधु जले, कृष्णो का कृपा सिंधु है। कृष्णो महाप्रभु जी ने कहा रूप गोस्वामी पाद को, रूप कृष्ण करुणा का सिंधु है, कृपा का सिंधु है, इन्फिनिटी सिंधु, कृष्ण कृपा सिंधु, अनंत सिंधु है कृपा का। एखोनो चेतन पे कृष्ण कृपा सिंधु जले, ये पानी में कृपा, कृपा का पानी है, अनंत पानी, कृष्ण कृपा सिंधु जले, अनायासे वेरी इजिली एंड कंफर्टेबली यू कैन लीड योर लाइफ वेरी इजी एंड कंफर्टेबल। कैसे? बोले एखनो कृष्णों का अधीन हो जाओ, क्योंकि कृष्णों का अधीन, कृष्णों का अधीन रहने का मतलब साधीन। आप समझा नहीं विचार को, आप समझा नहीं अभी विचार को, कृष्णों का अधीन, कृष्णों का कंट्रोल में रहने का मतलब है, इट इज कॉल्ड एक्चुअल लिबर्टी। व्हेन माई डिजायर And the desire of Krishna becomes, काल चर्चा करेंगे, इसको लिबर्टी माना जाए, जब कृष्णों का साथ मेरा कोई डिस्पैरिटी नहीं है, जो कृष्णों का इच्छा मेरा इच्छा है, चलो ठीक है, कोई गुंजाइश है नहीं, अरे ऐसा रखा है कोई दाना पानी नहीं मिलता, अरे कहीं नहीं मिलेगा,
जरूर मिलेगा। एक चिड़िया को भी मिलता है, कितना आदमी नौकरी चाकरी करता है, हैं? गुनों तो दुनिया में कितना 800 करोड़ जीवा 800 करोड़ मानव जाति है, बाकी जीवात्मा का दोष परिसंख्यन करना संभव नहीं। मेरा कहने का मतलब है कितना जीवात्मा नौकरी चाकरी करता है और कितना जीवात्मा बैठे खाता है। चिड़िया क्या नौकरी करता है? तुलसीदास जी बोला, चिड़िया का नौकरी करता है क्या? हैं? क्या नौकरी करता है बोलो? हमने तो नौकरी लगा दिया अपने को, माया देवी का नौकरी, चिड़िया का कोई नौकरी नहीं है, हैं? पंछी का कोई नौकरी नहीं है, वो खाता है आराम से, जहां जाए उसका राज्य है, राम जी का दरबार है, खाओ जहां बैठो, कौन मारने वाला है? ए भाग, कोई बोलेगा क्या? अब भगा भी दिया फिर से आ जाएंगे, अमरुद खाएंगे, हैं? लीची खाएंगे, आम्रफल खाएंगे, कौन रुकने वाला है? मैं उड़ के चले जाऊं, कितना आनंद है। अब बाजार से लेके आओ ये कार्बाइड से, हैं? कार्बाइड का दूषित है वो, पेड़ का चीज खा रहा है। ऐसा करके भक्तिविनोद ठाकुर जी ने समझाया। उद्धव जी का कहना है कि आप अनंत ब्रह्मांड का जितना सारे जीव है सबका दोस्त हो, आप छोड़ के कौन है बोलो? परमात्मा का रूप से आप रहते हो, जीवों का असली दोस्त तो आप है। दुनिया में दोस्ती बना लिया, रिश्तेदारी कर लिया, सब कुछ कर लिया, सब बेकार है, कोई काम का नहीं है। और बंधन भी ऐसा है कि देखा नहीं जाए। भाटिंडा में कथा होता है, हमने बोला देखो कैसा बंधन है, ना तो रस्सा का बंधन है, ना तो कोई लोहे का चेन का बंधन है, कुछ नहीं, फिर भी घर में जाना ही है, 9 बज गया रात को, अरे चलो, क्यों? खिंचावट है। ये बंधन दिखा नहीं जाता, लेकिन ये इतना तगड़ा बंधन है तो कैसे तोड़ा नहीं जाए, ऐसा बंधन है। उद्धव जी का ये जो प्रवचन है, मतलब प्रार्थना है, प्रवचन तो मैंने मजा से कर दिया, उद्धव जी का ये जो कहना है भगवान के सामने विनम्र भाव से जो कह दिया, भगवान श्री कृष्ण बड़ा प्रसन्न हो गया। और भगवान श्री कृष्ण कहने लगे, उद्धव ये विषय वासना, विषय का ओर जो खिंचावट है, ये सबसे बड़ा डेंजरस है, यही बंधन का कारण है। उद्धव ये जो तमाम जीवों का जो विषय का साथ कोई ताल्लुकात है नहीं, ये समझेगा नहीं, जितना समझाओ समझे, समझाने से भी समझेगा नहीं, रग रग में नस नस में इसका विषय बैठा हुआ है, चिंता चेतना में विषय बैठा हुआ, बाहर में तैगी बाबा, धुनी बाबा, फलहारी बाबा, एकहारी बाबा, मौनो बाबा बैठ के बैठो, लेकिन नस नस में विषय भरा हुआ है, कैसे विषय छोड़ोगे? उद्धव का ऊपर भगवान बड़ा प्रसन्न हुआ। भगवान कहने लगे, कृष्ण भगवान कहने लगे, उद्धव ये विषय जो है सबसे बड़ा लफड़ा है, विषय वासना तमाम दुनिया के लिए फांसी का फंदा है, ये बंधन है। हे उद्धव, ये विषय का जो बंधन है, ये लफड़ा है, ये जो फंदा है, इसके बाहर जाने का उद्धव एक ही रास्ता है, वो क्या है? उद्धव ये लफड़ा का बाहर जाने का, ये फांसी का फंदा का बाहर जाने का एक रास्ता है, दूसरा कोई रास्ता नहीं, वो क्या है? बोले ये आत्मज्ञान। अच्छा, हाँ, ये आत्मज्ञान ही है। जब किसी का अंदर में आत्मज्ञान पैदा हो जाए, ही कैन डिस्कवर हिज ओन रोल, ये दुनिया में अपना कर्तव्य क्या है, तुरंत समझ जाएगा। मैं भगवान का दास हूं, भगवान का सेवा करना मेरा कर्तव्य है, तुरंत समझ में आएगा, इसका पहले नहीं आएगा। दुनिया में ये जो बंधन है, ये जो लफड़ा है, फांसी का फंदा, उद्धव इसके बाहर जाने का एक ही रास्ता है,
वो है आत्मज्ञान। जिसका हृदय में आत्मज्ञान पैदा हो जाए बस हो गया। और उद्धव ये हमारा सद्गुरु भगवान ये हमारा ज्ञान दे सकता है। ये सद्गुरु जी मेरे को बचा सकता है। सद्गुरु छोड़ के कोई दुनिया का कोई आदमी नहीं है। गुरु विधि गुरु बिना भवनिधि तरई न कोई, बिना गुरु भवनिधि तरई न कोई, राम कृपा बिनु सुलभ न सोई। प्रथम वस्तु जो भटक गया, जो जीवात्मा सारे भटक गया, इधर उधर भटकते रहते हैं, ये लोग का बचाने वाले गुरु जी है। गुरु इसको मार्ग गुरु इसको मार्गदर्शन कराएंगे जीवात्मा को, भटकते हुए जीवों को मार्ग का परिदर्शन कराए गुरु जी। हमारा जीवन जिंदगी का सार वस्तु है, अनोखा वस्तु है ये परम गुरु वस्तु। हमारा जीवन जिंदगी का सार वस्तु है हमारा ये जो आत्मा है, जीवात्मा, ये हमारा आत्मा का परम गुरु है। कल्याण प्राप्ति करने का एक ही रास्ता है वो आत्मज्ञान, प्रत्यक्ष ज्ञान, परोक्ष ज्ञान और अपरोक्ष ज्ञान, तीनों विषय। बहुत दिन पहले, हो सके कि 2 साल पहले मैंने ये चर्चा की, मेरा याद है। परोक्ष ज्ञान, प्रत्यक्ष ज्ञान और अपरोक्ष ज्ञान। प्रत्यक्ष मतलब फिजिकल जो दिख रहा है वैसे करना, परोक्ष मतलब थोड़ा अनुभव के द्वारा समझना परोक्ष रूप से। कोई कोई आदमी है जो प्रैक्टिक, जो हाथ में देखे टेंजिबल फैसिलिटी उसको ही माने, ये गाधा है, इसका बाहर भी कुछ दुनिया है समझते नहीं। सो प्रत्यक्ष है टेंजिबल फैसिलिटी, टेंजिबल हमारा सेंस ऑर्गन के द्वारा, जैसे गवेषणा, जैसे रिसर्च है ना गवेषणा, इसका संधि क्या है व्याकरण में विचार करो। ये गवेषणा जो है, जो रिसर्च है, ये इसका नाम है गवेषणा। इसका विचार करो, गौ प्लस एशना गवेषणा, गौ प्लस एशना, गौ प्लस एशना मतलब इंद्रियोग्राम के द्वारा। इसका माने हैं इंद्रियोग्राम के द्वारा विचार करते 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 करते, मन को लगाते लगाते, कंसेंट्रेशन करते करते, एक विचार पे मैं पहुंचा हूं, एक साइंटिफिक बैकग्राउंड में पहुंचा हूं। इसका नाम है रिसर्च। ये रिसर्च को भी प्रत्यक्ष ज्ञान, प्रत्यक्ष और परोक्ष मतलब परोक्ष ज्ञान है, जैसे गेट का बाहर कोई बातें कर रहे, मैं देखा नहीं लेकिन समझ गया ये मेरा दादा भाई है, भैया है, आया, दरवाजा खुला नहीं, दूर से थोड़ा सुना, समझ गया। परोक्ष इनडायरेक्टली समझना। और अपरोक्ष मतलब, अपरोक्ष का मतलब क्या है, प्रत्यक्षो परोक्षो अपरोक्षो। परोक्षो ज्ञान में थोड़ा एजम्पशन भी लगा सकता है, हर वक्त गलती होगा ऐसा कोई बात नहीं है। जैसे एवोगाड्रो का हाइपोथेसिस, फिजिक्स में एवोगाड्रो का हाइपोथेसिस, केल्विन का स्केल है, बहुत सारे चीज है, हाइपोथेसिस है, हमने समझ लिया। इसका जो अनुभव है पक्का है कि नहीं, ये बात है। तो प्रत्यक्षो परोक्षो, परोक्षो ज्ञान, परोक्षो किसी का आचरण के द्वारा मैंने शिक्षा ले ली, ये परोक्ष ज्ञान है। और अपरोक्ष का मतलब है जो ज्ञान है और मेरा जो अंदर में अज्ञान है, इसका अंदर में कोई बैरियर ना रहे, समझाने ही बात को। ये जो प्रैक्टिकल ज्ञान मूर्तिमान, ये जो ज्ञान मूर्तिमान उपस्थित है और मेरा जो अज्ञान है, ये अज्ञान
नहीं रहे, अज्ञान हट जाए, उसका बाद जो अनुभव आए ये विदाउट एनी इंपेडिमेंट्स, इट इज कॉल्ड डायरेक्ट फीलिंग। एक मिसाल दे दे, जैसे कर्दम ऋषि, कर्दम ऋषि भगवान का साथ तैयार कर ली, भगवान जे आपका जन्म होने के बाद, आप पैदा होने के बाद मैं चले जाऊं जंगल में, जंगल में चले जाऊं, और कपिल जी महाराज पैदा हुए, कपिल जी महाराज भगवान है, कपिल जी महाराज और अपना बीवी जो है देवाहुति के साथ ऐसा तैयार कर ली, ये मेरे को बच्चा होने के बाद हम चले जाएंगे, वो भी लड़का, लड़की तो बहुत हुई, बस जाने का, अरे लड़की को छोड़ के जा रहे, मैं कैसे शादी वादी का इंतजाम कैसे करूं, अब ठीक है चलो। उसका बाद पैदा हुआ कौन, कर्दम ऋषि का बात कह रहा हूं मैं, कर्दम ऋषि का बात कह रहा हूं, कर्दम ऋषि ने तैयार कर ली ये एक लड़का आने के बाद मैं चले। कर्दम ऋषि को मालूम है कि भगवान खुद आने वाला है, अब भगवान आया और धीरे धीरे बढ़ रहा है बच्चा, धीरे धीरे बढ़ रहा है, उसका बाद जब होश बच्चा, जब बच्चा जब आया पोजीशन पे, उसके बाद बीवी का सामने इजाजत ले ली, अब हमको इजाजत दे दो मैं संन्यास लेके जा रहा हूं। यहां एक क्वेश्चन आ सकता है, मगर महाराज भगवान किसके लिए भजन जो है ये किसके लिए करता है, भजन तो भगवान के लिए, और वो भगवान तो पैदा हुआ तो भगवान को छोड़ के क्यों जा रहा है, ये क्वेश्चन है। ये नंद बाबा के लिए एप्लीकेबल नहीं है, ये उद्धव संवाद में मैं गुरु जी का कृपा से, वैष्णव लोग की कृपा से कोशिश करूंगा, ये उद्धव संवाद का मापिक नहीं है। जैसे हमारा ये उद्धव जी को अंतिम उपदेश, और नंद महाराज का जो डायरेक्ट फीलिंग है ये गोपाल को छोड़कर तो समझ नहीं सकता, लेकिन ये कर्दम ऋषि का भजन का प्रसिद्ध थोड़ा अलग है, ये सन्यासी है, ज्ञान मार्ग का है, तो इसका विचार कुछ अलग है। तो ये जो है, अभी ये सवाल आता है, जिस भगवान का लिए आप सन्यास लेना चाहते हो, ये भगवान तो खुद मौजूद है घर में, हाँ ठीक है, लेकिन कर्दम ऋषि का कहना है ये जो बच्चा मेरा लड़का बन के भगवान आए, ये भगवान का ऊपर मेरा लड़का ये बुद्धि है ना, और मैं अगर फिजिकली प्रैक्टिकली मैं जंगल में जाऊं, सन्यास का व्रत पालन करूं और भगवान के बारे में चिंतन करूं, जो बात मैं घर में रहकर डायरेक्ट फीलिंग नहीं कर सकता, उतना मैं एक विपरीत परिस्थिति में जंगल में इधर उधर में निर्जन में जाके मैं भगवान का भजन करूं तो आई कैन गेट, हम प्राप्ति कर सकता अपरोक्ष अनुभूति, मतलब अनुभूति और जो वस्तु का अनुभूति है इसका बीच में कोई बैरियर ना है। मेरा बात आई बात समझ में, जो अनुभूति का वस्तु है, अनुभव करने का जो वस्तु है और जो मैं मेरा अनुभव पैदा हुआ है, ये दोनों का बीच में कोई पर्दा ना रहे, इसको बोला जाता है अपरक्ष अनुभूति। आई बात समझ में, ये बच्चा रहने तो ठीक है, ये तो है ही है, लेकिन इसको दिल से मैं प्राप्त करूं तो और अच्छा है। ऐसे तो कपिल जी भी निकल गया, घर में रहने वाला नहीं है, देवाहुति भी सिद्धि प्राप्त कर ली बिंदु सरोवर में, तो कहना ही क्या है, ये सब कर्दम ऋषि का है बात बताएं। सो प्रत्यक्ष परोक्षो और अपरोक्षो तीनों का ही महिमा है, बट तीनों में द थर्ड वन इज मोस्ट वाइटल। अपरोक्ष अनुभूति इतना इसका ये अनुभूति का प्रभाव इतना गाढ़ा है जो जिसको दिल से उतारना मुश्किल है। जो भी है, अभी उद्धव ने सुनना शुरू कर दी, भगवान ने प्रवचन शुरू करेंगे काल से, भगवान ने विचार बनाएंगे, देखो उद्धव अभी बैठ गया, शिशंश मूले भगवान बैठा हुआ है एक पीपल वृक्ष का नीचे,
चार हाथ पकड़ के शंख चक्र गदा पद्म वैभव प्रकाश करके एक पैरों का ऊपर एक पैर देके उद्धव ने पागल का मावेग ढूंढते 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 हैरान हो गया। अंतिम में पता चला भगवान उधर बैठा हुआ है, आया है। इसके बाद ये चर्चा शुरू हुआ है। उद्धव का ये फीलिंग आए, ठाकुर जी मेरे को लगता है कि आप दुनिया छोड़ के जाने वाले हो। हाँ हमको ले चलो, हम कहाँ जाए, हम कहाँ पड़ा रहे। इसका बाद इतना चर्चा हो पाया। अनंत सृष्ट जीव का बीच में वो जीवात्मा लाकी है, सौभाग्यवान है, जो मेरे को ढूंढते रहता है। भगवान क्या है, कहां वास्तव अमृत है, कहां वास्तव अमृत है, कहां भगवान है, इसका अनुसंधान जो करे उद्धव वही सच्चा विचारवान है। ये उद्धव मेरे को ये सेंस ऑर्गन जो है ना, ये जो इंद्रियां हैं, ये इंद्रियों के द्वारा मेरे को समझाना चाहे। मैं प्रकृति परे, मेरा स्वरूप है, मेरा विचार सारे प्रकृति परे। हरिर् ही निर्गुणो साक्षात पुरुषो हो प्रकृति परे है। ये सुखदेव गोस्वामी जी परीक्षित महाराज को कह रहे हैं जो हरिर् ही निर्गुणो साक्षात पुरुषो हो, हरिर् ही निर्गुणो साक्षात पुरुषो हो प्रकृति परे। हरि निर्गुण है, हरि कोई ये दुनिया का वस्तु नहीं है, हरिर् ही निर्गुणो साक्षात पुरुष है, एकमात्र तमाम दुनिया का मालिक पुरुषो प्रकृति परे। ये त्रिगुण का जो प्रकृति है इसका अंदर भगवान को अनुभव करना मुश्किल है, प्रकृति परे। त्वम इसका बार फ्रम प्रकृति परे, और इसको अनुभव कैसे करे, भले इसको अनुभव करने का तरीका है हरि ही निर्गुण साक्षात पुरुषो प्रकृति परे हैं, और इसको अनुभव करना मुश्किल है। सौ क्यों मुश्किल है, इसको अनुभव करना क्यों मुश्किल है, अगर मुश्किल ही है मैं भजन छोड़ दूं। अरे महाराज आप समझा नहीं, मुश्किल है फिर भी मुश्किल नहीं है, ये बात को समझा है। अचिंत्य वेदावेद विचार, मुश्किल तो है ही है लेकिन फिर भी मुश्किल नहीं है। अगर हम ये बात सुनकर चुपचाप हो जाए, यतो वाच निवर्तन ते अप्राप्त मनोसार, अरे भगवान को ये सब मिलना मुश्किल है, छोड़ दे सब बेकार, ऐसा अगर कहे तो मुश्किल है। हर हालत में भगवत प्राप्ति संभव है, जब भी बोला है असंभव है फिर भी संभव है। किसके लिए संभव है ये विचार भगवान अभी बताएंगे। जो श्लोक देखिए हम अभी बताए थे, हरिर् ही निर्गुणो साक्षात, हरि ही निर्गुणो साक्षात पुरुषः प्रकृते परे, प्रकृति का परे। अत्वं ये जो भगवान भगवत वस्तु है, त्वं स सर्वोद्रिक उपदिष्टा, त्वं भजनो निर्गुण, त्वं अंतिम में है, प्रथम में नहीं है। स सर्वोद्रिक उपदिष्टा, सर्वोद्रिक उपदिष्टा त्वं भजन निर्गुण भवे। ये भगवान हर कोई का अंदर में परमात्मा के रूप में बैठा हुआ है, वो नजरदारी कर रहा है, खबरदारी नजरदारी कर रहा है, हैं अंदर में ही है। सर्वोद्रिक वो नजरदारी कर रहा है कि जीवात्मा क्या चाहता है, इसका देखता है, उसका रिपोर्ट लिखता है। सर्वोद्रिक उपदोष्टा, क्योंकि जीवात्मा अहंकार के मारे दर्शन करता है, इसीलिए उपदोष्टा लिखा हुआ है। जीवात्मा दर्शन करते रहते उसका अभिमान का दर्शन है, ये मोटा आंखों के द्वारा दर्शन, ये टट्टी पेशाब लड़की लड़का ये सब पैसा ये सब। तो सुखदेव को समय कह रहे हैं सर्वोद्रिक वो सारे चीज को देख रहा है, सर्वोद्रिक उपदोष्टा है, उपदोष्टा है, उपदेश करने वाले भी अंतरात्मा में है, चैत्य गुरु में वो है। ये भगवान का जो भजन है ना, ये निर्गुण है,
गुणों का प्रभाव का अंदर रहकर हरि भजन संभव नहीं। गुणातीत भूमिका में जाने से, गुणातीत भूमिका में जाने से गुणातीत भगवान का भजन होता है, नहीं तो होता नहीं। गुणातीत भूमिका में अगर ना जाए तो गुणातीत भगवान का भजन श्रवण संभव नहीं। हरिर् निर्गुणो साक्षात् पुरुषः प्रकृति परे सर्वद्रिक् उपदष्टा तं भजनो निर्गुणो भवेत्। उद्धव परीक्षित महाराज को सुखदेव गोस्वामी ने बताया। अभी हर जीवों का अंदर में परमात्मा रूप में बैठा हुआ है। भगवान कह रहे हैं कि इंद्रियों के द्वारा मेरे को अनुभव करना संभव नहीं है। उद्धव मैं इंद्रियों ग्राह्य विषय नहीं हूं। अब तुमको शिक्षा तरंग चराने के लिए कुछ कहानी बताएंगे। तत्व सिद्धांतों एट द सेम टाइम कहानी। तत्व सिद्धांतों तो है ही है लेकिन कहानी का माध्यम, क्योंकि तत्व सिद्धांत तो बोलते चलो अरे महाराज समझा नहीं। लेकिन जैसे प्राचीन बरही को नारद जी में इतना समझाए, समझाने के बाद री बाप रे क्या बोला मैं समझा नहीं। प्राचीन बरही इसको इतना समझाया नारद जी, मत पूछो, इतना समझाया तत्व ज्ञान। उसका बाद प्राचीन ने महाराज क्षमा करे, आपने क्या बोला है कुछ समझा नहीं, अनुभव में नहीं आया है, अनुभव में नहीं आया नहीं। अच्छा चलो हम अनुभव के लिए थोड़ा सीधा बात कर दे, ठीक है काल चर्चा करेंगे कैसे सीधा बात किया नारद जी महाराज है। और यहां भगवान श्री कृष्ण एकदम उद्धव के सामने बोल दिया, उद्धव ये सब जो तत्व ज्ञान है मैं तत्व बोलते चलूं तुम्हारा लिए समझना मुश्किल हो सकता, इसीलिए हर आदमी के लिए, क्योंकि ये जो तत्व ज्ञान दे रहा हूं ये तो तुम्हारा लिए सिर्फ नहीं, ये तो जगतवासी के लिए, तो जगतवासी के लिए मैं कैची बहुत एक्सेप्टेबल वेरी कैची वे मैं व्याख्या करूं। ऐसा बोल के भगवान कुछ तत्व विज्ञान को बोलने के लिए अपना ही वंश में जदुराज का एक कहानी बताएं, कहानी का माध्यम ये तत्व विज्ञान को परिस्फुरन होने वाला है। काल चर्चा होगा, आज समय नहीं है, क्षमा करे। बांछा कल पोधर उसे के पास इंद्र बजो पतिदान पावन भवष्ण भ्यो नम मृषा गिरा हस्ता ही रसती रसत कथा न कथते यद भगवान अदक्षजु तदेव सत्यम तदुहैव मंगलम तदेव पुण्यम भगवद गुणोदयम। वांछा कल्पतरु के पास पतितानं पावन भविष्णुभ्यो नमः।